हाँ जस्ट लेट मी शेयर शेयर माय स्क्रीन। देखो लेट मी ओपन दी एप्लीकेशन। आप लोग म्यूट कर लो। लेट मी क्रिएट फर्स्ट अ टेबल। और लेट मी क्रिएट थ्रू विजार्ड। कॉलम नेम यूजर अंडरस्कोर नेम वर्कर लेट्स कीप इट 20 करेक्टर्स नॉट नल एंड देन वन मोर कॉलम हिट एंटर ये टोलस्ट पासवर्ड एवी वर्कर 20 वन मोर कॉलम दैट इज पी ए डबल एस सी ओ यू एन टी काउंट बी लेट्स से इंटीजर वन मोर कॉलम ए सी टी आई बी एक्टिव एफ आई ए जी फ्लैग इज योर केयर वन सो वी हैव लेट्स से फोर कॉलम्स यूजर अंडर स्कोर नेम पासवर्ड पासवर्ड काउंट एंड एक्टिव फ्लैग। नाउ आई विल सेव दिस टेबल सेव लेट्स से माई टेबल नेम इज एल ओ जी आई एन अंडर स्कोर टी लॉगिन अंडर स्कोर टी। ओके गुड सो आवर टेबल इज क्रिएटेड। ओके सो एज द डेटाबेस रूल सेज एवरी टेबल मस्ट हैव अ प्राइमरी की। ओके सो विल क्रिएट अ प्राइमरी की न्यू एंड द प्राइमरी की। इट आस्क्स दैट ओके विच कॉलम यू वॉन्ट टू मेक एज ए प्राइमरी की राइट। इफ आई एम हैविंग टू कॉलम्स राइट देन वॉट इट विल कॉल कंपोजिट प्राइमरी की राइट। इफ योर प्राइमरी की डिपेंड्स ऑन टू कॉलम और इफ योर प्राइमरी की इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ मोर देन वन कॉलम then it is called a composite primary key. So we are keeping just user underscore name. Okay, now let's save it. Very good, so your table is created. Now let me add some values to it. What I do is I'll go here and then where is my table, it is here. Edit data in tabular form, let's say, right? And then insert row. Let's say Vinesh password is, let's say V-I-N-E-S-H Vinesh. And password count is, it will be 0 in the beginning, and active flag is Y, means this record is active. We have one more ID, let's say SAURABH Saurabh, SAURABH Saurabh, password count is 0 and then Y. Okay, so what I have done is I have inserted two records manually, right? One is Vinesh and the other one is Saurav. Both have the password
as their username is, right? So I saved this value for not here. So save changes. Very good. So now we have two records. I'll close this. Okay, now what I'll do is I'll just open a window, that login window. So let me create a login window. So your login window, you know that how to create a window. Go to PD object, select this window, and then OK. Now what I will do is I'll take two single line edit control, this one more, right? So see, let's say if you have one control like this, second control is like this, right? So you know that, right? What we can do is we can select both the controls together. How? Select one and then press control key and then the other one, right? So both controls are selected together, or you can select with your mouse also. And there is this thing, you can make them equal together, this one, okay, like this, right? If let's say one is here, the other one is here, what you can do is you can select both together and then go here, click here. Yeah, okay, very good. Now let's say this is your SLE username. And this is your, let's say, SLE password, PASSWORD. Because this is a password. So what we will do is we'll just make the password property as true. Okay. W_login. Okay. Now we'll take this, okay, username, or your password. We have taken two static text, the password. Very good. Now let me do like this. Okay. Or whatever you want, you can keep it. Now I'll keep one OK button. CB OK. Or login, not OK. Login is much better. Allow to login. Login. Then you can cancel it. Very good. So one more text box here. Please enter your user
थोड़ा सा ठीक दिखाई दे, सो व्हाट वी कैन डू इज वी कैन जस्ट लिफ्ट इट अप फ्रॉम दिस साइड ऑल्सो. अभी तक किसी को कोई डाउट नहीं होगा, राइट? बिकॉज अभी तक सिर्फ हमने डिजाइनिंग की है, राइट? यस सर. दिस इज समथिंग विच यू ऑल्सो कैन डू इट इजीली. ओके, डब्ल्यू अंडरस्कोर लॉगिन विंडो है, अनटाइटल आ रहा है, इस पर लिख देते हैं लॉगिन डब्ल्यू एंडो विंडो. Now, see, as I told you, right? हर किसी का अपना अलग डिज़ाइन होता है, हर किसी की अपनी अलग कोडिंग होती है. द ओनली थिंग इज आपका पर्पस मीट होना चाहिए, राइट? सो माई रिक्वायरमेंट इज फर्स्ट आई विल चेक द यूज़र आई डी, वेदर माई यूज़र आई डी इज वैलिड और नॉट, राइट? ओके, सो व्हाट आई विल डू इज go here string user name ls password password, right? ls underscore user underscore name equal to sally underscore user underscore name dot text, right? Control S. Now what we can do is we can just similarly you can take the password also ls underscore password password equal to sle underscore password password dot text. Control S. Very good. Now what I'll do is right, that control V. If this is null, right? Then and if जब भी कभी if मतलब ये अच्छी प्रैक्टिस कहलाती है, वेन एवर यू स्टार्ट एनी कंडीशन और एनी लूप, तो उसको पहले ओपन करके फिर बंद कर दो, फिर उसके बीच में लिखना शुरू करो, ठीक है? सो दैट क्योंकि कभी कभी क्या होता है ना, बहुत सारी कंडीशंस हो जाती है, तो हमें ये नहीं पता चलता किसका इफ़ कहाँ पे ख़त्म हो रहा है. तो एम ई डॉलर से जी ही मैसेज बॉक्स, राइट? हाँ, इट इज़ एन इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन. यूजर नेम कैन नॉट बी पी एल एन के प्लान. और फिर हमें क्या कर देना चाहिए, इनसे वी शुड रिटर्न. फिर आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है ना, ये वो यूजर आई डी यू नो ब्लैंक हो गया तो, राइट? ओके, अब इसमें एक कैच है, वो क्या है कि देखते हैं, कुछ मैसेज नहीं आया ना, कुछ मैसेज नहीं आया. एक्चुअली क्यों नहीं आया? अच्छा, पहले कैंसिल पे हम ये लिख देते हैं. देखो, दो तरह से लिख सकते हैं, क्लोज विंडो,
क्लोज, लॉगिन की। हाँ क्लोज विंडो का डब्ल्यू अंडर स्कोर लॉगिन, राइट। या फिर हम क्या लिख सकते हैं, क्लोज TARENT, ठीक है। एक्चुअली इस जो बटन का पैरेंट है वो इसकी विंडो है, ठीक। सो दिस विल ऑल्सो वर्क। सो नाउ दिस कोड वॉज नॉट एग्जीक्यूटेड। एक्चुअली वॉट हैपन्स के जो हमारा ये है ls यूज़र नेम, इसके अंदर जो वैल्यू डाली है, अगर उसके अंदर कुछ वैल्यू नहीं होती तो वो नल नाम नहीं मानता, वो क्या मानता है, एम्प्टी स्ट्रिंग मानता है उसको, ठीक है। तो यस हम सर। क्या कर सकते हैं, और जब एम्प्टी स्ट्रिंग है तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल सी दिस इक्वल टू दिस, ठीक है। इसमें और इसमें अब देखते हैं, राइट। तो जब कोई वेरिएबल को कोई वैल्यू असाइन करते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि उस मतलब उसके अंदर नल नहीं आता, नल बेसिकली डेटाबेस से आता है जब कोई वैल्यू नहीं होती है, ठीक है। इन जनरल जब हम कोई स्ट्रिंग डिक्लेयर करते हैं, जैसे इंटीजर टाइप का वेरिएबल अगर हम डिक्लेयर करते हैं तो उसके अंदर बाय डिफ़ॉल्ट जीरो से असाइन होता है, और जब स्ट्रिंग टाइप का करते हैं तो वो एम्प्टी स्ट्रिंग, राइट। सो ये सिंगल कोट दो बार हम लगाएंगे तो दिस इज कॉल्ड योर एम्प्टी स्ट्रिंग, ठीक। अब एक प्रॉब्लम है इसमें, क्या रन करते हैं ये टेस्ट, टेस्टर पकड़ता है इन चीज़ों को, तो मैंने क्या किया, ये देख रहे हो मैं स्पेस बार प्रेस कर रहा हूँ, ठीक है। तो वैसे तो इसमें कुछ नहीं है, लेकिन क्या है उसमें उतने स्पेस बार आ गए, अब आपका वो कोड नहीं चलेगा क्योंकि आपने तो एम्प्टी स्ट्रिंग को चेक किया हुआ है। अब ये स्ट्रिंग एम्प्टी नहीं है, इसमें चार पांच आपने स्पेस बार कर दिए हैं, यस सर। तो उस चीज़ को कैसे हैंडल करें, उस चीज़ को ऐसे हैंडल करते हैं, एक फंक्शन होता है पावर बिल्डर में ट्रिम। तो ये क्या करता है, जो भी करेक्ट जो भी वर्ड होता है उसके आगे पीछे से ट्रिम कर देता है, स्पेसेस को हटा देता है, TRIM ट्रिम, देखो कोड करते रहो छोटा छोटा और उसको टेस्ट करते रहो, कोड करो टेस्ट करो कि ये आपकी एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग चल रहा है कि नहीं चल रहा है, तो आपको कॉन्फिडेंस भी आता रहेगा, राइट। अब देखो ये जो रिटर्न था ना यहाँ पड़ा हुआ था, है ना। अब आपने देखा होगा मैंने आपको बिना बताए इस रिटर्न को इस मैसेज बॉक्स की लाइन में ले आया, है ना। क्यों ले आया, क्योंकि थोड़ा सा अच्छा लग रहा है कोड, अच्छा मतलब उसकी रीडेबिलिटी बढ़ गई है, ठीक है। एंड दिस थिंग इज कॉल्ड इंडेंटेशन, ठीक है, दिस थिंग इज कॉल्ड इंडेंटेशन, है ना, इंडेंटेशन, ओके। नाउ अब हमारा यूज़र आईडी बिल्कुल सही हो गया, मतलब कुछ ना कुछ वैल्यू आएगी, राइट। जब कुछ ना कुछ वैल्यू आएगी, ब्लैंक नहीं है, नाउ व्हाट वी वांट इज, वी वांट जस्ट जस्ट अ सेकेंड, नाउ वी वॉन्ट इज वी वॉन्ट टू चेक दिस वैल्यू इन द डेटा बेस, राइट। सो हाउ वी कैन चेक इन द डेटा बेस, लेट मी काउंट, राइट। सो INTEGER L लोकल टाइप का वेरिएबल है, इंटीजर टाइप का है, CONT, राइट। इसको उठाया, अच्छा सी सेलेक्ट CONT काउंट स्टार फ्रॉम LOGIN लॉगिन अंडर स्कोर टी वेयर और इनटू, INTO इनटू LI अंडर स्कोर CONT काउंट, ठीक है। वेयर यूजर अंडर स्कोर ID इक्वल टू ls अंडर स्कोर यूजर, ये यूजर नेम आईडी नहीं है, और यहाँ पर सेमी कोलन। तो हमने क्या कर रहे हैं, व्हाट वी आर डूइंग इज वी आर जस्ट पासिंग द यूजर नेम, राइट, एंड रनिंग दिस सीक्वल। तो अगर पहली बात तो ये है कि
या तो ये जीरो रिटर्न करेगा और क्या रिटर्न करेगा, और या वन रिटर्न करेगा, राइट। क्यों? क्योंकि यूज़र नेम पे हमारा क्या है, प्राइमरी की है, राइट। तो एक यूज़र के लिए एक ही रिकॉर्ड हो सकता है। ओके, वेरी गुड। तो हमने चेक किया, इफ एल आई काउंट इज इक्वल टू जीरो देन एंड इफ। ओके, हम मैसेज छाप देंगे, यूजर नेम अब ब्लैंक नहीं है, अब कुछ और है, राइट, इज नॉट वी एल आई डी, जो मैच नहीं कर रहा है डेटाबेस में, है ना। और यहीं से आर ई डी यू आर एन रिटर्न कर जाओ, जब आगे नहीं बढ़ूंगा, यूजर आई डी ठीक नहीं है तो, राइट। लेट सी दैट रन, अगर मैं सही यूजर आईडी पास यू नो करूंगा तो वो एरर नहीं आनी चाहिए, राइट। जैसे वी आई एन ई एस एच विनेश लॉगिन नहीं आ रही है, मैंने करा विनेश वन, विनेश वन तो एग्जिस्ट नहीं करता, तो इसको दिखाना चाहिए यूजर नेम इज नॉट वैलिड, राइट। वेरी गुड। नाउ इफ माई यूजर नेम इज वैलिड, राइट, तो इसके अंदर नहीं गया होगा वो, अब बाहर आएगा। जब बाहर आएगा तो वॉट आई विल डू इज आई विल चेक दिस यूजर आई डी विद द पासवर्ड, राइट। तो अच्छा, एक चीज़ और है जो चीज़ हमने यहाँ पे की है यूज़र आई डी के लिए, राइट, वही चीज़ अपने को यहाँ पे पासवर्ड के लिए भी करनी है। सिर्फ रिप्लेस कर दो कंट्रोल सी, देख रहे हो, कोडिंग जब एक बार समझ में आने लगती है तो उसके बाद बस फिर बाद में कॉपी पेस्ट बचता है। पासवर्ड कैन नॉट बी ब्लैंक, राइट, जैसा यूजर का किया वैसे ही पासवर्ड का सर है, करेक्ट सर। एक क्वेश्चन था, हाँ कि सर हमने जो पासवर्ड है सर, जब हमारी ये कहते हैं यूजर नेम की कंडीशन पूरी हो चुकी है तो सर उसके बाद करना चाहिए था ना पासवर्ड को। हाँ, वेरी वैलिड पॉइंट कि भाई पहले हमने यूजर आईडी को चेक कर लिया, ठीक है, उसके बाद में चाहिए था पासवर्ड। हाँ, उसके बाद पासवर्ड करना चाहिए, करेक्ट, आई थिंक यू आर राइट, लेट्स डू इट यू नो आफ्टर दैट। या फिर ये जो ब्लैंक वाली कंडीशंस है ना, ये नॉर्मल कंडीशंस हैं, समझ रहे हो, जो ब्लैंक वाली कंडीशंस हैं वो एक जनरल कंडीशन में आती है, तो डिपेंड करता है कि आप इसको कहाँ रखना चाहते हो, बाद में भी रख सकते हो और पहले भी रख सकते हो, ठीक है। चलो बाद में रख लेते हैं फिलहाल। अच्छा, अब आप क्या करोगे, देखो डिपेंड करता है, यही कहते हैं कि भाई दिस इज़ कॉल्ड फंक्शनैलिटी, राइट, और जब हम लोग क्लियर नहीं होते हैं तो वी गो टू द कस्टमर दैट कि वो क्या होना चाहिए यहाँ पे, राइट। तो अब अगर ये पासवर्ड उसका गलत है, भाई ब्लैंक है अभी पासवर्ड, गलत नहीं है, ब्लैंक है, राइट, तो इस टाइम पे वी विल नॉट काउंट इट एज ए रॉन्ग पासवर्ड, बिकॉज रॉन्ग पासवर्ड का हम चेक करना चाहते हैं ना। तो चलो ठीक है, अब हम क्या चेक करते हैं कि चलो पासवर्ड ब्लैंक नहीं है, then what we will do is we will check in the database whether this password is right or wrong. कैसे करेंगे, li count को जीरो से ऊपर वन मिल गया था, उसको जीरो से असाइन कर दो। कभी कभी डेटाबेस क्या होता है ना, कुछ भी अगर रिटर्न नहीं करता है तो उसके उसमें पुरानी वैल्यू पड़ी रह जाती है, तो लेट्स नॉट टेक ए चांस। अब क्या करेंगे, एंड पी ए डबल एस डब्ल्यू ओ आर डी पासवर्ड इक्वल टू एल एस अंडर स्कोर पी ए डबल एस डब्ल्यू ओ आर डी पासवर्ड, ठीक। ओहो, जब मैं सेव किया तो इसने वार्निंग बताया, क्यों देखते हैं।
ओ ये क्योंकि जो वेरिएबल यूज़ करते हैं, हाँ वेरी गुड कंट्रोल टू एस, कोलन एलएस पासवर्ड। हाँ ठीक है। नाउ अब हम चेक करते हैं कि भाई जो मेरा काउंट है राइट, अगर ये अभी जीरो आया इसका मतलब ये क्या हुआ, पासवर्ड इज़ रॉन्ग यस राइट। रॉन्ग पासवर्ड राइट। अब जब हम रॉन्ग पासवर्ड की बात कर रहे हैं, जब हम रॉन्ग पासवर्ड की बात कर रहे हैं तो हमें क्या करना है, काउंटर बढ़ाना है। क्या हमें जो है काउंटर बढ़ाना है, कैसे बढ़ाएंगे, अपडेट LOGIN लॉगिन अंडरस्कोर टी सेट, क्या फील्ड का नाम था, पासवर्ड PASS अंडरस्कोर COUNT काउंट इक्वल टू पासवर्ड काउंट प्लस वन, वेयर यूजर अंडरस्कोर नेम इक्वल टू LS अंडरस्कोर यूजर अंडरस्कोर नेम एंड दिस राइट। ओके तो हमने क्या किया, उसको अपडेट कर दिया, ठीक है, जितनी बार भी आएगा वो उसको अपडेट करता जाएगा। नाउ अब देखो ऐसा नहीं है कि मेरे माइंड में कोडिंग रटी हुई है राइट, बट जैसे जैसे नीड आ रही है हम उस कोड को बढ़ाते जाते हैं और हमारा कोड बढ़ता जाता है। ये पोर्शन समझ में आया कि भाई हमने क्या किया कि उस यूज़र के लिए जिसका यूज़र सही डाला हुआ था लेकिन उसने पासवर्ड गलत डाला था, ऐसा हम क्यों करते हैं, ऐसा हम इसलिए करते हैं क्योंकि हैकर्स बैठे हुए हैं, ठीक है, वो आपका पासवर्ड अलग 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 डाल करके चेक करते रहेंगे राइट। और जहाँ भी एक बार उनका लॉगिन हो गया तो वो क्या कर सकते हैं, वो डेटा आपका हैक कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से करके हमने क्या किया कि 5 बार तो करेगा राइट। एक काम और करेंगे यहाँ पे, एंड विल नॉट रिटर्न इट, व्हाट वी विल डू इज अभी हम क्या करेंगे इसमें, फिर क्या करेंगे हम LI_COUNT काउंट, एक ही वेरिएबल को हमने बार बार यूज कर लिया है, क्या करेंगे सेलेक्ट काउंट स्टार इंटू LI_COUNT काउंट फ्रॉम लॉग इन टेबल वेयर यूजर नेम इज दिस राइट, और इफ LI काउंट इज इक्वल टू 5 देन, एंड इफ MEWSG मैसेज, अच्छा फिर से हम अपडेट करेंगे ACTIV एक्टिव अंडरस्कोर एफ की फ्लैग इक्वल टू, सॉरी एन। तो हमने क्या किया कि भाई जैसे हमने उसको यहाँ अपडेट किया था फिर हमने चेक किया कि उसका जो काउंट है
राइट। ओहो सॉरी, यहाँ पे ये नहीं लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे काउंट नहीं करेंगे, पी ए डबल एस काउंट, राइट। फिर हम क्या करेंगे, अपडेट कराने के बाद हमने चेक किया कि बॉस पासवर्ड काउंट की वैल्यू कितनी हो गई है। इफ़ इट इज़ 5, जैसे ही ये 5 तक पहुँचती है तो हम क्या करेंगे, उसका एक्टिव फ्लैग को एन कर देंगे कि भैया दिस यूज़र आईडी इज़ नो मोर एक्टिव, करेक्ट। और अब जब हमने इसको एक्टिव से इनएक्टिव कर दिया तो हमें क्या करना चाहिए, सबसे पहले जब आपका यूज़र आईडी जहाँ पे सही हुआ था पासवर्ड से जस्ट पहले, यूज़र नेम इज़ नॉट वैलिड, लेकिन अगर यूज़र नेम वैलिड होता, राइट, अगर यूज़र नेम वैलिड भी होता तो हमें यहाँ पे एक और वैल्यू चेक करानी चाहिए थी, राइट। वो क्या, काउंट स्टार कोमा ए सी टी आई वी एक्टिव अंडरस्कोर एफ एल ए जी फ्लैग, राइट, कॉमा एल एस अंडरस्कोर ए सी टी आई वी एक्टिव अंडरस्कोर एफ एल ए जी फ्लैग। ये अभी डिक्लेयर नहीं हुआ है, यहाँ पे कर देते हैं, तो मैंने क्या किया कि यहाँ पे जो है ना एक्टिव फ्लैग भी ले लिया, ठीक है। और फिर हमने ऐसे करके चेक कर लिया, ठीक है। तो अगर यूज़र नेम इज़ वैलिड, यूज़र नेम तो वैलिड है, ठीक है, तो हमें क्या करना है, चेक करना है कि इफ़ योर एक्टिव फ्लैग, if your ls underscore activ underscore flag is equal to n, right, तो हम उसको क्या बोलेंगे, user name is lock locked, right, please unt contact system A D M I N I S T R A T E R, राइट। हम उसको बोल रहे हैं कि बस पासवर्ड चेक करने की जरूरत ही नहीं है, अगर किसी का यूज़र आईडी लॉक हो गया है तो उसका पासवर्ड हम चेक ही नहीं करेंगे। लेकिन पता कैसे लगे यूज़र आईडी लॉक हो गया है, ईदर वी शुड चेक पासवर्ड काउंट, राइट, गेट व्हाट इज़ द पासवर्ड काउंट, और वी शुड चेक एक्टिव फ्लैग, राइट, और वी शुड चेक द एक्टिव फ्लैग। नाउ आप बहुत बढ़िया, ये आपकी कोडिंग बिल्कुल सही चल रही है। नाउ द प्रॉब्लम इज, एक सेकंड के लिए होल्ड करना यार,
सोसाइटी के जो लोग हैं ना उन लोगों का इलेक्शन होगा, तो बुलाने आया था। हेलो हेलो हर्षित। यस हाँ यस सर। गुड, तो यहाँ तक समझ में आ रहा है, क्लियर है? हाँ, तो देखो एक्चुअली होता क्या है ना, जैसे जैसे कंडीशंस, अब मैं ऐसे लिखता जा रहा हूँ क्योंकि मैं बहुत बार इन चीज़ों को कर चुका हूँ, राइट। तो धीरे धीरे जब इश्यूज आने शुरू होते हैं, अभी इसमें एक बग है। वो क्या बग है, अभी हमने क्या किया है कि कहीं भी हमने क्या किया है कि अगर पासवर्ड, मान लो किसी ने 3 बार पासवर्ड गलत डाला, राइट, अगर किसी ने 3 बार पासवर्ड गलत डाला तो हम क्या करेंगे कि, और उसने 4थी बार उसने सही डाल दिया, राइट, तो उसका पासवर्ड काउंट 0 से रीसेट हो जाना चाहिए, ऐसे नहीं, राइट। अदरवाइज उसको क्या होगा, अगली बार 2 ही चांस मिलेंगे, राइट। या किसी ने लेट से 4 बार पासवर्ड गलत डाला और उसने 5वीं बार सही डाल दिया, राइट, लेकिन क्या हुआ कि फिर से लॉग आउट करने के बाद से लॉग आउट करने के बाद उसने क्या किया, फिर से गलत पासवर्ड डाल दिया। तो अब तो उसको, उसका पासवर्ड काउंट पहले जो 4 हो चुका था उसका 0 से शुरू होना चाहिए, isn't it? राइट, काउंट हो जाए। हाँ, वो रीसेट हो जाए बेसिकली, राइट, क्योंकि अगर वो रीसेट नहीं होगा तो प्रॉब्लम है। तो अभी हमने कहीं पे पासवर्ड काउंट को रीसेट करने का कोड नहीं लिखा है, तो वो कहाँ लिखा जाएगा, सबसे बाद में। भाई मान लो, देखो यहाँ से शुरू हुई थी कहानी, एक बार फिर से देखते हैं। वैल्यू असाइन की, देखा यूज़र आईडी ब्लैंक तो नहीं है, राइट, यूज़र आईडी ब्लैंक नहीं है, वेरी गुड। लेट्स चेक वेदर दिस यूज़र आईडी इज़ वैलिड और नॉट। तो कैसे चेक करेंगे, उस टेबल के अंदर एग्जिस्ट करता है या नहीं करता है। मान लो अगर एग्जिस्ट नहीं करता है, राइट, एग्जिस्ट नहीं करता है तो क्या होगा, उसका काउंट 0 आएगा, तो हम बोलेंगे भैया यूज़र आईडी इज़ नॉट वैलिड। मान लो काउंट 0 नहीं आता है, यानी कि काउंट 1 हो जाता है, राइट, तो हम उसका चेक करेंगे एक्टिव फ्लैग, ठीक है। हम चेक 2 सीक्वल में कर सकते हो आप अलग अलग, या 1 में भी कर सकते हो, वो डिपेंड करता है, राइट। तो हमने क्या किया कि एक्टिव फ्लैग को भी ले लिया यहाँ पे। जब हम किसी, ये अभी आप जब सीक्वल पढ़ोगे अच्छे से, जब हम किसी एग्रीगेट फंक्शंस को यूज़ करते हैं, जैसे काउंट है, मैक्स है, मिन है, एवरेज है, राइट, दीज फंक्शंस आर कॉल्ड एग्रीगेट फंक्शंस। जब इनको यूज़ करते हैं और उसके साथ कोई और कॉलम भी यूज़ हो रखा है, राइट, तब हम ग्रुप बाय क्लोज का यूज़ करते हैं। यस, ठीक है। तो क्यों करते हैं ऐसा, देखो एक्चुअली क्या है कि मान लो एक कंपनी है, राइट, उस कंपनी के अंदर एम्प्लॉइज़ हैं, उन सब की अगर मुझे सैलरी का सम चाहिए कि इस कंपनी के सारे बंदों को, जितनी को भी सैलरी जाती है, उसका कितना सम है, तो मैं बड़े आराम से लिख दूंगा सेलेक्ट सम, राइट, और ब्रैकेट स्टार्ट सैलरी, ब्रैकेट क्लोज फ्रॉम एम्प्लॉई टेबल, राइट। क्यों, क्योंकि उसको पूरी एम्प्लॉई टेबल का सम करना था। लेकिन अगर मान लो मैं कहता हूँ कि मुझे डिपार्टमेंट वाइज सम करना चाहिए, राइट, मुझे डिपार्टमेंट वाइज सम करना है, तो मैं क्या करूँगा, सेलेक्ट सम स्टार कोमा डिपार्टमेंट नेम जो भी है ना फ्रॉम एम्प्लॉई, फिर वहाँ पे मैं दूंगा ग्रुप वाई एम्प्लॉई नेम। क्यों, क्योंकि अब मैं क्वेरी को बता रहा हूँ कि भैया जो मान लो ग्रुप वाई डिपार्टमेंट, राइट, क्योंकि मैं अब सीक्वल को बता रहा हूँ कि जैसे जैसे डिपार्टमेंट आएगा आपको वैसे वैसे सम करना है। मान लो 4 डिपार्टमेंट या 5 डिपार्टमेंट है, तो जिस जिस का भी डिपार्टमेंट जैसे जैसे भी मैच करेगा वो ग्रुप बाई करेगा। भाई आपसे अगर कोई बोले कि ये रजिस्टर है, इसके अंदर जो है ना, इसके अंदर बहुत सारे लोगों की सैलरी पड़ी हुई है, कि इस दिन इसको इतना मिला, इस दिन इसको इतना मिला, अब आप हो गए कि किस किस डिपार्टमेंट को क्या क्या गया, तो आप दूसरा रजिस्टर लोगे या दूसरा पेपर लोगे, उसमें आप 5 खाने बनाओगे अलग अलग डिपार्टमेंट के, राइट, और जिसके अंदर जो जो एम्प्लॉई आता जा रहा होगा उसको उस डिपार्टमेंट की जो सैलरी आएगी वो उसके अंदर ऐड करते जाओगे, और बाद में सबको ऐड अलग अलग कर लोगे,
ग्रुप कर रहे हो, आप ग्रुपिंग कर रहे हो, राइट। तो इसलिए अपने को एक ग्रुप बाय फंक्शन यूज करना पड़ा, बिकॉज वी हैव अ कॉलम ऑल्सो विद एन एग्रीगेट फंक्शन। ओके, सो इफ माई यूजर आई डी इज वैलिड, देन आई विल चेक वॉट इज द एक्टिव फ्लैग। इफ एक्टिव फ्लैग बाई डिफॉल्ट क्या होता है हमारा, वाई। सारे यूजर जो पहली बार क्रिएट होते हैं उनका वाई रखेंगे, और अगर इसका किसी वजह से एन हो जाता है, किसी भी रीजन से हो सकता है, मान लो कल की डेट में कोई चला गया छोड़ के, ठीक है, कल की डेट में कोई छोड़ करके चला गया, राइट, तो क्या होगा, तो उसको हम डीएक्टिवेट कर देंगे, यानी कि उसका जो फ्लैग है वो एन सेलेक्ट कर देंगे, ठीक। तो ऐसा करके हम लोग यू नो करते जाते हैं, अगर हुआ तो उसको बोल देंगे कि बॉस पासवर्ड चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है, यहीं से बाहर कर देंगे उसको। लेकिन मान लो उसका पास नहीं, वो ठीक है, फिर आए हम यहाँ पे, चेक किया, अच्छा अब हम पासवर्ड चेक करते हैं बॉस, कि पासवर्ड ब्लैंक है नहीं है क्या है, चेक किया, बढ़िया है पासवर्ड इज़ नॉट ब्लैंक। फिर हमने चेक किया पासवर्ड को यूज़र आईडी के साथ, क्योंकि दो लोगों के एक जैसे पासवर्ड हो सकते हैं ना, केवल पासवर्ड से चेक नहीं करेंगे, यूज़र आईडी के साथ चेक करेंगे, करेक्ट। तो हमने क्या किया, वेयर यूज़र नेम इक्वल टू दिस एंड, एंड का मतलब ये होता है कि दोनों कंडीशन ट्रू होंगी तभी रिजल्ट आएगा। अगर यहाँ पे और कर दूंगा तो क्या हो जाएगा, अगर ये कंडीशन ट्रू हो गई तो दूसरी को चेक ही नहीं करता है, और ये कंडीशन अगर फेल हो गई तो फिर दूसरी को चेक करेगा, यानी कि इधर दिस और दिस। एंड मतलब भाई साहब यूज़र आईडी भी मिलना चाहिए और पासवर्ड भी मिलना चाहिए एक ही रो के अंदर, तब वो इस रो को रिटर्न करेगा, और जब इसको रिटर्न करेगा तो उसका काउंट वन मिल जाएगा, मिल जाएगा। तो फिर मैं क्या करूँगा कि आई चेक के एल आई काउंट इक्वल टू जीरो, देन इन्फॉर्मेशन रॉन्ग पासवर्ड। अब रॉन्ग पासवर्ड तो हो गया, अब हमें नहीं पता ना कि सही आदमी है कि गलत आदमी है, राइट। तो हमने क्या किया, अगर रॉन्ग पासवर्ड हो गया तो जो उसका पासवर्ड काउंट पुराना था उसमें एक ऐड कर दो, ठीक है, और फिर उस पासवर्ड काउंट को चेक करो कि बॉस अभी काउंट हुआ क्या इसको ऐड करने के बाद। अगर वो पाँच हो जाता है, राइट, अगर वो पाँच हो जाता है तो उसको फिर दिखा दो कि बॉस उसका एक्टिव फ्लैग एन कर दो, कहानी ख़त्म, राइट। और नहीं तो अगर ये पासवर्ड गलत नहीं होता, राइट, अगर पासवर्ड गलत नहीं होता तो आप क्या करोगे, कंट्रोल सी, फिर तो लॉगिन कराओगे ना आप उस बंदे को, yes। तो यहाँ पे जीरो कर दो, करेक्ट। आपने क्या किया कि बॉस जो भी तुम्हारा पुराना काउंट था पहले, राइट, उसको हमने जीरो बना दिया। अगर एक बार भी आप सक्सेसफुली लॉगिन हो गए तो आपका पासवर्ड काउंट जीरो से रीसेट हो गया, राइट, yes। और फिर हम क्या करेंगे, फिर हम जो भी आपकी विंडो है ओपन W_MDI, अभी तो है नहीं हमारे पास, एरर देगा, हमने बनाई नहीं है, तो एक विंडो बना लेते हैं, विंडो इसका नाम रख दिया हमने मेरा गांव मेरा देश, मान लो ये वाला प्रोजेक्ट बना रहे हैं, ओके। उसके बाद इसको नाम दे दो W_MDI, ओके। फिर हमने क्या किया, इसको MDI, लेकिन MDI जब भी हम बनाते हैं, राइट, और इसको सेव करते हो तो कहता बॉस मेन्यू चाहिए मेरे को, राइट, वेरी गुड वेरी गुड, यू गाइस नो दैट, राइट। तो लेट्स क्रिएट वन मेन्यू, हाँ ऐसा, अभी फ़िलहाल के लिए जस्ट सेव करा, जैसे ना ऐसा करके कर लेते हैं, F5LE5, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, मास्टर्स डालेंगे, MSTERS मास्टर्स,
से m underscore mdi ठीक है, और यहाँ पे m underscore mdi यहाँ पे लॉगिन पे गए, अब शायद सेव कर देना चाहिए। तो मैंने क्या किया, विनेश और पासवर्ड डाल दिया कुछ और, 123 राइट, रॉन्ग पासवर्ड। वाओ, रॉन्ग पासवर्ड के बाद भी इसने एंट्री मार दी। व्हाट इज दिस, देखो कहाँ गड़बड़ी की है हमने। हमने गड़बड़ी की है कि भाई यहाँ से रिटर्न कराना था ना, रॉन्ग पासवर्ड हो गया तो राइट। और जब हम विंडो को ओपन करा देते हैं तो क्लोज क्लोज हो जाएगी, पी ए आर ई एन टी ठीक है। तो रन कराते हैं, विनेश 123 रॉन्ग पासवर्ड, रॉन्ग पासवर्ड दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, यूजर नेम इज लॉक, प्लीज कॉन्टैक्ट सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर राइट। अब ये बार बार यही देता रहेगा, तो ऐसे करके हम लोग कोडिंग करते हैं। सो जो भी अभी हमने सीक्वल्स लिखी हैं, दीज सीक्वल्स आर कॉल्ड एम्बेडेड सीक्वल, है ना, कि हमने पावर एक्चुअली ये क्या कर, वैसी ही सीक्वल लिखी जाती हैं जनरली के जो वन लाइनर मतलब वन रो रिटर्न करती है या एक भी नहीं करती है, क्योंकि मोर देन वन करेगी तो हम वो वेरिएबल्स की वैल्यूज़ कहाँ सेव करेंगे राइट। जब मोर देन वन आने लगती है तो उसके टाइम पे हम लोग डेटा विंडो का यूज़ करते हैं फिर बाद में ठीक है। तो ऐसा करके हम लोग कोडिंग कर सकते हैं। तो आप लोगों को फिर से करके देखना है राइट, अपनी कोडिंग अपनी टेबल बना करके, और फिर मुझे बताना है कि हाँ आपका सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है। जब ये हमारी कोडिंग हो जाएगी, डब्लू अंडरस्कोर लॉगिन बन जाएगी राइट, तो हमें अपना जो प्रोजेक्ट है बहुत अच्छे से बनाना है, उसको यूज़ करना आगे चल के ठीक है, उसको यूज़ करना है राइट। तो जो स्क्रीन से हैं वो मैंने डिस्कस की थी आप लोगों से, डेटाबेस की टेबल्स जो हमने बनाई थी राइट, उसको लॉगिन वाला बना लो, फिर मैं वो कैसे बनाएंगे वो बताऊंगा आप लोगों को ठीक है। तो मैं अभी शेयर नहीं कर रहा हूँ, अपने आप से कोशिश करके देखना है राइट, और फिर मैं बाद में आपके साथ शेयर कर दूँगा। हालांकि ये तो मैं कर रहा हूँ, खैर ये वीडियो में शेयर कर दूँगा, अगर आपको कहीं ज़रूरत पड़ेगी तो देख लेना, लेकिन बनाना है इसको शाम तक, अपने आप से बना करके देखना है। उसके बाद फिर हम उस प्रोजेक्ट को पूरा करेंगे, उसको यूज़ करना है आगे चल करके, सारा डेटा इकट्ठा करना है अपने को ठीक है। कोई और डाउट अभी, अभी तो क्लियर है। हाँ करेक्ट, कुछ भी अगर इशू आए तो यू जस्ट ड्रॉप मी ए मैसेज, है ना, वो चैट अपना जो व्हाट्सएप वाला मैसेज है, जैसे ही मेरे को टाइम मिलेगा आई विल रिस्पॉन्ड यू ठीक है। चलो थैंक यू गाइज़।